एमआरआई मशीन के अंदर गए हो? नहीं? तो अच्छा है। पर अगर क्यूरियस हो कि उस मशीन के अंदर इतनी क्रेजी आवाज क्यों आती है, वो साउंड इतना डिस्टर्बिंग होता है कि बिना ईयर प्लग्स के अंदर जाना तुम्हारे कानों को परमानेंटली डैमेज कर सकता है। तो ये पागल जैसी आवाज कहाँ से आती है और क्यों आती है? चलो पहले एमआरआई मशीन की कहानी समझते हैं। 1970 तक डॉक्टर के पास सिर्फ एक्सरे था, हड्डियां तो क्लियरली दिख जाती थी। फिर आया सीटी स्कैन, उसने थोड़ी और डिटेल्स दे दी, लेकिन एक बड़ी प्रॉब्लम थी, बॉडी के सॉफ्ट टिश्यूज जैसे ब्रेन, किडनी, लीवर, ये सब दिखना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल था। तो कैसे पता चलता क्या प्रॉब्लम है अंदर? अब सुनो एक इंटरेस्टिंग बात। 1930 में साइंटिस्ट ने एक चीज डिस्कवर की। उन्होंने पाया कि अगर पानी के अंदर हाइड्रोजन एटम्स होते हैं और उन्हें एक पावरफुल मैग्नेट के अंदर रखो और ऊपर से रेडियो वेव्स भेजो, तो वो एटम्स अलग अलग तरीके से रिएक्ट करते हैं, डिफरेंट पैटर्न, डिफरेंट सिग्नल। मतलब हम देख सकते हैं अंदर क्या हो रहा है। अब समझो, अगर ये पानी में काम कर सकता है तो ह्यूमन बॉडी पर भी काम कर सकता है। क्यों? क्योंकि ह्यूमन बॉडी भी 70% पानी है। हाँ, 70%। पानी में हाइड्रोजन एटम्स होते हैं और सॉफ्ट टिश्यूज में भी बहुत ज्यादा हाइड्रोजन एटम्स होते हैं। परफेक्ट कॉम्बिनेशन। 1977 में पहली बार इस प्रिंसिपल को ह्यूमन पर टेस्ट किया गया। इस मशीन का नाम था इंडोमिटेबल, इम्पॉसिबल टू डिफीट। टेक्निकली इसको बोला गया न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, शॉर्ट में NMRI। पर प्रॉब्लम हो गई। न्यूक्लियर वर्ड सुनकर लोगों को लगा इसमें रेडिएशन होगा, डर लग गया सबको। तो साइंटिस्ट ने क्या किया, न्यूक्लियर वर्ड को हटा दिया और नाम बन गया MRI, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। एमआरआई मशीन के अंदर होती है ग्रेडियंट कॉइल, और ये कॉइल क्या करती है, ऑन ऑफ ऑन ऑफ ऑन ऑफ। कितनी बार? 100 से लेकर 1000 बार, 1 सेकंड में, बहुत तेज स्पीड से। इसको समझने के लिए अपना फोन का कैमरा सोचो, उसमें बस्ट मोड है ना, जिससे आप बटन दबाकर एक साथ बहुत सारे फोटो ले सकते हो। वैसे ही एमआरआई मशीन जितना ज्यादा पल्स भेजेगी उतनी ही ज्यादा डिटेल्स में तुम्हारी बॉडी स्कैन होगी। अब देखो, 0.2 से लेकर 0.4 टेस्ला वाली मशीन्स, ये लो फील्ड मशीन्स होती हैं। इनमें रफली 200 से 300 ग्रेडियंट स्विचेस पर सेकंड होते हैं, ठीक ठाक साउंड। लेकिन हाई एंड मशीन जैसे मेगाटॉम टेरा या सिग्मा 7.0, इनमें स्विचिंग 3000 से लेकर 5000 पर सेकंड हो जाती है, बहुत तेज स्पीड। अब ये पल्स एक एक करके हम सुन तो नहीं सकते क्योंकि वो इतनी फास्ट है, लेकिन जब ये पल्स एक साथ बंच होकर कॉइल को हिलाती हैं तब क्या होता है, तब वो कॉइल हिलती है और एक लाउड मैकेनिकल साउंड निकालती है। जब ये प्रोसेस कंटिन्यूअसली रिपीट होता है बार बार, तो हमें लगातार सुनाई देती है वो हैमरिंग वाली साउंड। तो अब समझ आया, वो स्केरी आवाज कोई घोस्ट नहीं, वो है ग्रेडियंट कॉइल की सुपर फास्ट ऑन ऑफ स्विचिंग। और ये साउंड इसलिए है ताकि तुम्हारी बॉडी की क्रिस्टल क्लियर इमेज मिल सके, हर छोटी से छोटी चीज, ब्रेन, किडनी, लीवर, सब कुछ।